Hello, chess friends. Today I have with me Samay Raina. He's one of the most famous chess personalities on the internet right now. Hi, Samay. How are you? कैसा लग रहा है भाई? भाई ये झूठ है. ये सबसे बड़ा पर्सनालिटी अपने जितेंद्र भाई है. चेस टॉक विद द मोस्ट सब्सक्राइबर्स इन द कंट्री. आपको कैसा लग रहा है भाई? बढ़िया यार, आप हमारी स्क्रीन पे आ गए, बहुत मजा आ रहा है. तो इन केस यू डोंट नो, आई मीन समय हैज बीन स्ट्रीमिंग चेस. I mean, he's been having some really good, fun, entertaining chess streams on his channel. Thank you, भाई. जितेंद्र भाई, आप मेरे स्ट्रीम पे आए थे, बहुत मजा आया था. Thank you so much for coming. Thank you so much. आज हम आए हैं जनता जितेंद्र भाई के स्ट्रीम पे कुछ अलग करने, चेस में कोई नए वेरिएंट्स ट्राई करने जो मैंने कभी ट्राई नहीं किए पहले. आप बताएं जितेंद्र भाई, क्या वेरिएंट है आज? So today, समय, we are going to play Racing Kings variant. I think you played this before, right? So you. Oh, Racing Kings. I have played it once. Yeah. So, I mean, what do we need to do? As the name suggests, it's a race between both our kings. So, we need to get our king to the last row, as you can see on screen. And whoever does that first wins the game. So, ये तो simple है. Simple है. But yeah, थोड़ा सा twist है. The rules are a little twisted. One thing is that you cannot give check to your opponent's king. So that's one thing that you cannot do. Wow. And काश असली चेस में भी ये होता भाई. Then we should have won most of the games. So yeah, that's one twist, that you cannot give check to your opponent's king. And as usual, you cannot get into check. So one of the strategies could be that you sort of keep blocking lines off so that your opponent can't get through. Got it. But it will be fun. So agar main apna rook leke last row pe rakh dun, aap aa nahi paoge udhar. Haan, but then I can try to kill your rook and try to get rid of that so that I can advance my king forward. So awesome. So I mean, this is a good game for people who have just, you know, started learning the rules of chess and don't want to get into deep. No, this is a horrible game to learn, play if you just learn chess. Yeah. If you have just learned chess, play chess. Play chess, but if someone does not want to get into strategy and, you know, the deep tactics and all, so a simple form is just a simple race, quick, fast, entertaining. And a lot of भाई, excitement. So, मेरी वो है, दीदी की बहन है, उसको बिल्कुल चेस नहीं आता. वो क्या करती है, वो चेस पीसेस रखती है ऐसे अरेंज करके, दूर से पॉन लेके फेंकती है और वो सब गिर जाते हैं भाई. That is the chess you have to play if you are just want to have fun. ये बहुत complicated है भाई, Racing Kings. That's true, man. ठीक है, so you can see my screen, right? Can we start now? Yes. I am with the black pieces, right? Yes, you're with the black pieces. I'm with the white pieces. So I start off. Okay, मैंने block कर दिया आपको. Okay, so इतने जल्दी कहाँ से भाई? Check नहीं दे सकता ना मैं आपको? No, you cannot give me check. यार. चलो. So you attack my bishop. ए, आपको बिशप मर गया? हाँ, मरने दो. I mean, again, the strategy is your pieces are not important. You just need to get your rook. I mean, I don't know. That's what I think. But आज तो हरा देंगे भाई चेस टॉक को. हाँ हाँ, ये यार मेरे को और बढ़ो दे. अरे रे, अरे ये क्या हुआ? चलो भाई. Go. ये भाई. Let's go. अच्छा, आप उस तरफ से आने की कोशिश करोगे? अच्छा, मैं आपका रुक मार के चेक नहीं दे सकता ना बेसिकली. वाह, सो दैट्स अगेन वन ऑफ द थिंग्स दैट कैन बी डन. अरे यार, ये गलत किया आपने बहुत. इट्स अ फन गेम. आई फाउंड दिस, आई मीन आई आल्सो जस्ट स्टार्टेड, आई मीन ये कैसे लगी मूव? हाँ, यू ब्लॉक मी. इसमें ऑफर ड्रॉ कर सकते हैं क्या? या ऑफर ड्रॉ रेजिग्नेशन सब है इसके अंदर, बट जनरली इट गोज डाउन टिल द लास्ट मूव. यू विल फाइंड बोथ द किंग्स ऑन द सेकंड लास्ट रैंक, तो इट्स क्वाइट फन. भाई ये गेम पता है टॉस होना चाहिए चेस के शुरुआत में, मतलब बिफोर बिगिनिंग अ प्रॉपर गेम, ग्रैंड मास्टर शुड प्ले दिस गेम एज अ टॉस टू डिसाइड हु गेट्स व्हाइट एंड हु गेट्स. या दैट्स आल्सो इंपॉर्टेंट. ये सब गेम को भी प्रमोट करना चाहिए भाई, बढ़िया गेम है ये. करेक्ट, या मेबी आफ्टर दिस वी कैन प्ले वन मोर. आई एम विद द ब्लैक पीसेस. मतलब हारने वाले हो अभी, आप समझ गए हो कि आप हार रहे हो, तो अभी आप बोल रहे हो कि और खेलेंगे. सीधे बोलो ना भाई. यस यस. अरे यार, आई एम अ लिटिल कंफ्यूज्ड. व्हाट टू डू. आई कैन नॉट मूव माय रुक. आई कैन नॉट गिव यू चेक आल्सो. क्या खेला है भाई मैंने, फुल प्रो.
कंफ्यूज, समझ में नहीं आ रहा क्या करना चाहिए. रिजाइन का बटन होगा वहां पे फ्लैग दे. अभी सही. ओके. आप वो क्वीन मार सकते हो क्या? चेक लग जाएगा ना आपको. लेकिन कौन सी आपकी आपकी आप क्वीन? मेरे क्वीन नहीं, अगर आई मारोगे रुक से नो चेक नो लगेगा. आई कैन नॉट टेक योर क्वीन बिकॉज देन आई एम अंडर चेक. सो बढ़िया भाई, दैट रूल इज स्टिल देयर. मार के देखो. नहीं, इट वोंट अलाउ. सी इफ आई ट्राई आई कैन नॉट डू दैट. ओ बढ़िया भाई, अरे यार मैंने क्या किया, मैंने अपने बिशप से आपका रुक क्यों नहीं मारा. हाँ ओह माय गॉड. अरे बाप रे. अगर मैं मार दूं तो क्या दिक्कत है उसमें? मार देते हैं. यार भाई, दिस इज डिफिकल्ट. वी आर इन ट्रबल हियर. What do we do? What do we देखो लगता do? है मैं ग्रैंड मास्टर बनने वाला हूँ भाई. जब Yes. You've learnt a lot now because of these streams. आपकी रेटिंग क्या है भाई? 2000 कुछ तो है ना आपकी रेटिंग. हाँ शर्म यार, करो भाई. वो बहुत शर्म आ रही है. आपने मुझे अपनी स्ट्रीम पे बुलाया और फिर आप ऐसे आ रहे हो, खुद ही गेम इंट्रोड्यूस करके. गॉड, मेरी इज्जत ही चली जाएगी अब तो. व्हाट डू आई डू नाउ? व्हाट कैन आई डू नाउ? क्या कर दिया आप? ये तो मर गया आपका रुक. अच्छा रुक क्यों नहीं मारा? अच्छा चेक. अब क्या करोगे भाई? यार ये तो आप जीत गए लगता है. अरे यार आप शायद क्वीन A5 पे ला सकते थे ना. नहीं चेक लगता मेरे को. क्वीन नहीं, क्वीन A5. आपको D5 पे लानी चाहिए थी. हाँ करेक्ट, कोई D5 ले सकते थे. राइट. एनीवे, मिस्टेक. अरे यार ये रुक आ गया बीच में. खत्म करो रुक को. और इसी के साथ आप जीतते हुए. हाँ मेरे हिसाब से तो हो गया है, हो बस गया. हग ना दूं मैं यार अभी. अरे कुछ मिस्टेक करो ना मस्त वाली. अरे मिस्टेक तो हो गई थी भाई मेरे से. ओह माय गॉड, लेट्स टेक दिस हियर. ये तो मैं ऐसे मार दूंगा. आप मार नहीं सकते क्योंकि चेक लगेगा भाई. मैं मार नहीं सकता. मिस्टेक. ये सब गेमों में मेरा दिमाग चलता है पता है क्या? सही है यार. वेल प्लेड बॉस, वेल प्लेड, रियली वेल प्लेड. बाय बाय बाय. क्या खेला है कॉन्ग भाई मैंने. भाई कॉन्ग्रेचुलेशंस मैन, वेल प्लेड. मजा आ गया. सो यू वन द एक एंटी चेस हो जाएगा. एंटी चेस. या श्योर, मैंने ज्यादा खेला नहीं है वो, बट या वी कैन ट्राई इट आउट. सो या इट विल बी फन. मैं आपको लिंक भेजता हूँ. श्योर श्योर. जनता आज हम खराएंगे चेस टॉक को और एक फॉर्मेट में. उसको बोलते हैं एंटी चेस. उसमें क्या एंटीचेस. होता है, इट्स द ऊनो ऑफ चेस. बेसिकली जिसके सारे पहले मर गए वो जीत गया. हाँ सारे पहले मर गए मींस यू, आई मीन यू हैव टू गेट योर किंग आल्सो चेकमेटेड. दैट्स हाउ इट वर्क्स राइट. किंग आल्सो, किंग भी मरना चाहिए. मतलब इसमें किंग मर जाता है. ओके. मैं भाई पूरे चेस सीन के चेस खराब कर रहा हूँ भाई. नॉर्मल चेस किसी के साथ नहीं खेल रहा है, ये सब बवासीर खेल खेल के. बट सबकी इट्स चेस खराब करूंगा मैं. एटलीस्ट आई मीन वी गेट टू लर्न न्यू फॉर्मेट्स, न्यू वेरिएंट्स, सो इट्स क्वाइट फन दैट वे. हो जाए भाई एंटी चेस शुरू. एंटी चेस. आपके पास फिर से व्हाइट पीसेस है भाई. यस, यू आर गिविंग मी एंटी चेस खेलेंगे हम. ऑल द एडवांटेज दैट आई कैन हैव. हो जाए भाई. एनीवे, ओके, सो लेट्स स्टार्ट. आई एम स्टार्टिंग विद द नॉर्मल
जो हम स्टैंडर्ड चेस में खेलते हैं। अगर मैंने आपको एक पीस दिया है तो आपको वो मारना ही पड़ेगा बेसिकली। ओह सो दिस इज वन ऑफ द रूल्स। या सो आई कैन नॉट इग्नोर इट। यू कैन नॉट इग्नोर इट। ओके आई डिडंट नो दैट। तो अगर आपने मेरे को किंग दिया तो मेरे को किंग भी मारना पड़ेगा क्या? मारना ही पड़ेगा। और अगर किंग मार दिया तो मतलब इट्स गेम ओवर? नहीं नहीं, सारे पीस मारने चाहिए, एवरीथिंग शुड बी क्लीन। ओके अच्छा मेरी बारी है ना। हाँ, आपकी बारी है। तो हम क्या दें आपको? और ये ले लें आप। तो गजब ही है यार। ओके अब आपको मारना पड़ेगा। हाँ। भाई इसमें दिमाग लगता है। हाँ मैं वही फिगर आउट करने की कोशिश कर रहा हूँ अभी, कैसे उल्टा दिमाग, इसमें उल्टा दिमाग लगता है जैसे आप लगाते हो जनरली। मेरी नॉर्मल चेस एंटी चेस होती है भाई, मेरे सब मर जाते हैं पीस। ओके नो प्रॉब्लम। अभी हम ये नहीं। अरे सीख गए भाई आप, सीख गए। Take this. अरे यार Take this. अरे यार Then, what do I... इसमें ऑपसाव लगता है क्या? अगर मैं आपको ऑपसाव लेने के लिए दूं तो आप ले पाओगे क्या? हाँ हाँ हाँ। ओके सो F3। आई एम थिंकिंग कि क्यों ना आपको वीडियो देने से। अरे यार जितेंद्र भाई दिखा दिया ना आपने कि आप हो 2000। अगर आपने एफ सी किया होता मेरे। अरे यार किंग भी गया। ये लो फिर। अरे यार अब ना व्हाट हैपेंस इन प्रमोशन? सॉरी व्हाट हैपेंस इन पॉन प्रमोशन? मैं बिशप बना लूंगा ना, मेरे को बनाना नहीं कोई। ओके सो यू गेट अ चॉइस ना व्हाट हाउएवर इट इज। या या ओके भाई मेरे को एक मौका दें आप बस। Now, यार ये गलत किया आपने। What do I give you now? Okay, take this also now. Okay. मेरा सब normal है भाई। कोई बंदा जो यहाँ से देखेगा ना वीडियो उसको लगेगा क्या हो रहा है। I'll have to take your take this also. अरे यार गलती हो गई भाई आप उससे देखे। Now you will take ghoda, but I will take this then. हाँ एक आइडिया है मेरे पास। अब आपको पहले मारना पड़ेगा। ओके अब आपको मारना पड़ेगा। ओके अब आपको मारना पड़ेगा। कैसे क्या मारना? अरे यार प्यादा प्यादा है बीच में यार। If I give you this, what I have to do? Oh, I have to take that. Okay. Sorry. Okay. नहीं यार जितने भाई F3 नहीं भाई। तो if I give you F3, you take that. Or if you take that, let me go ahead. You have to take. I don't want to give you any options. I think I should win this now. भाई शायद शायद stalemate हो सकता है अगर आपने अभी A6 किया। क्या stalemate भी होता है क्या? क्या मालूम मैंने कभी नहीं किया ऐसा। शायद से stalemate हो गया भाई। रुक जाओ पहले मेरे को। अगर मैं बिशप ला दूं B7 आप मारोगे, फिर मैं आऊंगा, फिर मैं पॉन बढ़ाऊंगा, फिर आप नहीं, फिर मैं हार जाऊंगा। लेट मी ट्राई फॉर स्टेलमेंट। क्या होगा इसे? ए वाइट जीत गया भाई। जीत आप गए। जीत गए भाई आप। जीत गए यार। थैंक गॉड। ओह नो मेरी इज्जत बच गई। एटलीस्ट आई वन वन गेम। ओ भाई पर मजेदार था ये। आपने अपना आपने अपर हैंड दिया ही नहीं मेरे को। आई मीन इट वाज फन। जिस चीज की मैंने प्रैक्टिस करी उसमें आपने मेरे को हरा दिया, जिस चीज की आपने सजेशन दिया उसमें मैंने आपको हरा दिया, सो इट वाज गुड। अब मैंने देखा है आपके चैनल पे हर बार इन द एंड देयर इज अ पजल। पजल या सो आई हैव अ पजल है आपके पास? यस आई हैव अ पजल फॉर यू। यस सो व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस? इट इज वाइट्स टर्न एंड यू नीड टू फाइंड द विनिंग मूव फॉर वाइट। देयर इज वन वेरी गुड मूव हियर
this is something that the audience will answer in the comments. So you can give them a hint if you want to. If you get the answer, then maybe you can give them a hint or something. So what do you think? Oh, let me think about it. Mm-hmm. See, I think somehow we have to promote the f6 pawn. Correct. But the problem with pushing f7 is that rook to a8 and then it takes. Mm-hmm. So how to prevent it? Let me think. So if you go rook, mere dimag mein rook b8 aa raha hai, king takes. Mm-hmm. F7. And yeah, let me think about it. Rook b8. Rook a8. Is rook b8 the correct answer? I can give a hint. I can say that rook is the piece that should be moved. So okay, I think my guess is rook b8. Okay. Because then we are just promoting the f6 pawn. Mm-hmm. By creative to hum bhai. You need to move the rook, but let's leave it to the audience. Let's see what they say in the comment section below. So guys, janta bataye agar maine sahi jawab diya hai to like kare, agar maine sahi nahi jawab nahi diya hai to subscribe kare bhai. And I'll be linking Samesh's channel in the description, so do check out his channel. He's been doing some really fun stuff on his channel, so do check it out. And bus or love you bhai Jitendra bhai, thank you so much for having me. Thank you so much. And aapko mere taraf se ek gili gili puppy. Thank you so much. Thank you, and keep doing all the good work that you've been doing for the great game of chess. Thank you so much. Arey bye bye. Thank you so much, bhai Jitendra. Thank you. Dosto, bye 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 bye.